खिला दो, कोई खिला दो, मुझे घर जाना है। आपको पता है क्या है? जिसको पता है कमेंट कर दीजिए। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। कैसे हैं आप सभी लोग? तो भाई स्वागत है आपका मेरी कैंपिंग की एक और नई वीडियो में। और यार मैं अभी निकल चुका हूं घर से और मैं हूं अभी रोड में। और देखो पीछे आपको क्या शानदार नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। ये देखो भाई साहब, क्या शानदार नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। और हवा इतनी तेज चल रही है भाई, क्या ही बताएं। तो यार दोस्तों, हवा बहुत तेज चल रही है। तो चलते हैं आज की कैंपिंग लोकेशन की ओर को। और सूरज भी अभी दिख नहीं रहा है क्योंकि बादल ऊपर से आ रहे हैं, तो हो सकता है रात को बारिश हो। तो निकलते हैं यहाँ से और पहुँचते हैं कैंपिंग लोकेशन पे और वहीं जाके मिलते हैं आपसे। तब तक आप एंजॉय कीजिए प्यारा सा व्यू। ओ भाई साहब, लोकेशन में तो मैं पहुंच चुका हूँ ना, मगर क्या हवा चल रही है यार भाई पीछे से। इतनी हवा की आवाज़ आ रही है ना, हो सकता है कैमरा में नोटिस भी ना हो रहा हो या आवाज़ क्लियर नहीं आ रही हो, मगर बहुत तगड़ी हवा चल रही है यार यहाँ पे टॉप पे ना। और पीछे देखो यार, क्या ब्यूटीफुल सा व्यू दिख रहा है यहाँ से, बिल्कुल सनसेट का। मज़ा ही आ गया भाई। तो मुझे लगता है हवा ऐसी रहेगी। और आपको एक बार लोकेशन चेक कराता हूँ। आपको पता है क्या है? जिसको पता है कमेंट कर दीजिए। इसे क्या बोलते हैं आपको पता है? तो बचपन में तो मुझे बहुत लगा है, अगर आप लोगों को लगा है तो नीचे कमेंट कर दीजिए। और जिसको पता है इसको क्या बोलता है वो लोग कमेंट बॉक्स में मिलिए मुझे। टाइम लैप्स में कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा हवा कितनी है, बट असल में अभी देखो
रात कैसे कटी दोस्तों इतनी हवा में। तो आज मुझे लगता है कि आज की रात मेरी पूरी इस हवा में ही रहने वाली है, और जब ऐसी रहा तो खाना में मुझे अंदर बनाना पड़ेगा। हो सकता है रात को हवा कुछ कम हो जाए और खाना में पका सकूँ अच्छे से, वरना टैंक बंद करके मुझे अंदर ही पकाना पड़ेगा। तो यार पहले कर लेते हैं मीटिंग नीचे, और उसके बाद बनाते हैं अपने लिए कुछ। टाइम रहते मैं इस लोकेशन पर आ चुका हूँ, तो टाइम रहते मैं सेटअप कर लेता हूँ सब चीज़ें, अपनी चीज़ें। अपने बैठने का तो बन गया जी, और हवा चल रही है यहाँ पे, बहुत गंदी हवा चल रही है यार दोस्तों, बहुत ही गंदी। मतलब टेंट उड़ गया था और उसको बड़ी मुश्किल से पिच किया है, और इंतज़ार है अब अंधेरा होने का। और आज ये कैंप जो होने वाला है वो सोलो नहीं होने वाला है, अभी और लोग भी आने वाले हैं। कौन कौन आ रहे हैं आपसे मिलाता हूँ अभी। हो सकता है बहुत सारे लोग आ जाएं, और या हो सकता है सिर्फ एक आदमी आए। देखते हैं इस वीडियो में क्या होता है आगे। प्लान तो बहुत कुछ है। और दोस्तों फाइनली हो चुका है सावन खत्म यार, बहुत टाइम बाद। और नॉनवेज खाने का बड़ा मन था, बट सावन चल रहे थे तो रुका था, और सावन हो चुका है खत्म। तो देखते हैं यार क्या क्या है, बोलते हैं इसको पिटारा अपना जादू का। बहुत चल रही है थारी, देखिए देखिए थोड़ा सा बेसन है भाई। तो दोस्तों फाइनली अपना पेट आ चुके हैं। एक भाई हमारा सूर्य से, एक भाई पीछे से और आ रहा, और पानी भर के मैं आ चुका हूँ। और यार पूरा अंधेरा हो चुका है, शाम के 8 बज चुके हैं अभी, और पहले तो कुछ प्रिपेयर खाने का, भूख भी बहुत ज़्यादा लगी है। मैं घर जा रहा हूँ यार। नहीं यार भाई बनाते थे खाना, मैं ही हूँ घर। तेरे खाना हाँ तो ओ बढ़िया, बता तू बता। कैंप में आ रहा है। सबसे 10 तारीख को सही आई थी। दो साल में फ्री करने के चक्कर में ना हो। ये भी बड़ा लफड़ा हुआ है यार। किस इसमें डाल देते हैं सूप। तो रात स्टार्ट करते हैं अपनी सूप से भाई। चलो सूप पियो। तो माली नहीं है भाई। टमाटो सॉस लाए भाई यार, टमाटो सूप। ये बर्तन भी तो छोटा हो गया ये। अबे इसमें कुछ है नहीं यार। इसमें था क्या फिर? अबे टमाटर सूप में ऐसी ही होता है। कैसे हो रहा है? बहुत बढ़िया हो रहा। कैसे हो रहा है? खट्टा खट्टा तो नहीं है ना? ना होता अच्छे ले आते कुछ टमाटर सूप के अलावा। अबे था ही नहीं। इसी से करते हैं फाइनली। कुछ मछली के पीस मैंने सिलेक्ट करके रख लिए हैं, और इनको काट लिया प्रॉपर्ली। और आज मेन डिश में रहने वाली है मछली। तो पहले बना लेते हैं मछली के पकौड़े। उसके लिए प्रिपेयर कर लेते हैं हम लोग, मैरिनेट होने के लिए रख देते हैं इसको। तो इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, थोड़ा सा मैदा, और इसमें डाल देते हैं अजवाइन। दोस्तों इसमें डाल लेते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट, हल्दी, और
डाल देते हैं इसमें। चिकन मसाला या फिश मसाला जो हम बोलते हैं, हल्का सा वो डाल देते हैं। और सबसे मेन चीज़ जो है वो है नमक। इसमें लाल मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग, और भाई हल्का सा डाल देंगे इसमें पानी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। ओके, तो फिश हमने मैरिनेट होने के लिए रख दी है। तो यहाँ पे चढ़ा दिया हमने बर्तन, क्योंकि बाहर चलिए बहुत ज़्यादा हवा, तो बाहर तो बन नहीं पाएगा, इसलिए टेंट के अंदर बना रहे हैं। दोस्तों हो गया तेल गरम, अब आ रही है इसमें मछली डालने की। बढ़िया मछली की पकौड़ी बन जाएगी। उसके बाद हम बाहर चल रही हवा यार, बाहर चल रही हवा, तो इसलिए टेंट के अंदर बनाना पड़ रहा। आँख थोड़ा बचेगी, थोड़ा बचा के रखनी पड़ेगी अपनी आगे, बाकी ठीक है। ऊपर अच्छे दिन हमेशा हमारी यादों में रहते हैं, और जितना ज्यादा बुरा वक्त देखने को मिले, अच्छे दिन उतने ही ज्यादा याद आते हैं। तो दोस्तों अब फाइनली खाने की बारी, और बहुत भूख लग गई है हमको। खाते वक्त देखो कितने नमक ज़्यादा हो गया। नमक अल्टीमेट, बढ़िया बना था। मेरे पे तो चटनी भी है अपनी। अच्छा हुआ है, पर पहले में नमक सही हुआ था, तुमने ज़्यादा कर दिया। ओके, तो भाई साहब रात के बज चुके हैं 10, और पकौड़ी जो खाई ना, उसके बाद से आलस से आने लग गया, क्योंकि पेट भर गया है हल्का हल्का। और बाकी लोग जो है वो चावल रख रहे हैं, कहीं चूल्हा बना रहे हैं इस तरफ को, क्योंकि हवा बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पर चूल्हा नहीं बनेगा, तो वो लोग रख रहे हैं चावल। तो मैं तब तक काट लेता हूँ प्याज टमाटर, क्योंकि रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है यार, ऑलमोस्ट 10 बज चुके हैं। और जब बागड़ बिल्ला पीछे से आवाज़ लगा रहा है। यहीं पे रख दे फिर अभी। हवा के साथ साथ ना बिजली भी बहुत तेज चमकने लगी। लहसुन छिले थे, तो लहसुन को काट लेते हैं पहले, बिल्कुल बारीक बारीक से इनको काट लेते हैं प्यार से। तो कुछ हरी मिर्ची भी हमारे पास है, इनको भी काट लेते हैं। समय ज़्यादा हो रहा है, तो आराम से बनाते हैं यार दोस्तों ना, कोई जल्दीबाजी नहीं है, रात अपनी है, आराम से बनाते हैं। दोस्तों बाहर से तो नहीं बनाऊंगा ना, अंदर ही बनाता हूँ। बाहर तो बहुत तगड़ी हवा चल रही है, खाना नहीं बन पाएगा। तो इसका कड़वापन तो पहले ही मर गया ना। दोस्तों लहसुन डाल लेते हैं, सौंठ डाल लेते हैं, मिर्ची,
भाई साहब दोस्तों वहाँ चावल बनकर रेडी हो चुका है मेरा। अभी मुझे प्याजी फ्राई हुआ है गाइस। गाइस देख मेरा सिर्फ प्याजी फ्राई हुआ है अभी। अच्छा तुमने करना ही क्या था, उसमें चावल तो चढ़ा रहे थे। मैं तो वो कितना करा, आग जलाई तो मैंने भी तो बहुत किया। मैंने तो प्याज काटा, टमाटर काटा, सब चीज काटा यार। वहीं बना ले आज। हो गया है। व्लॉगर ऑफ द ईयर अवार्ड गोस टू पंकु। ओके थैंक्स बड़ी। भगवान हो गए। इसको निकाल लेते हैं। ओके दोस्तों हमारी ये प्याज टमाटर की ग्रेवी बन चुकी है। इसको डाल देते हैं इसमें और उसके बाद इसको कर लेंगे ग्राइंड। तो दोस्तों इसमें डाल जिंजर गार्लिक पेस्ट और टमाटो टमाटो की प्योरी बनाएंगे, ग्रेवी बनेगी। प्योरी डाल लेते हैं इसमें। तो भाई साहब खाना बनाना बड़ा टफ काम लग रहा है आज। तो मसाले डाल लेते हैं इसमें। मिर्ची डाल दी है, थोड़ा सा पड़ेगी हल्दी इसमें, मसाला, ये क्या नमक, धनिया गया इसमें तेल से। बाकी चीनी है, चीनी नहीं डालेंगे। ओके तो मसाले पक चुके हैं। अब डालते हैं इसमें मछली के पीसेस और बगल में चल रही है मनी हाइस्ट। तो इन सब के साथ साथ वो भी इंजॉय करते हैं। भाई खाना कब खिलाएगा रे? वो के लोग ज़्यादा आते हैं। इंतजार की खिला दो, कोई खिला दो, मुझे घर जाना है। तो मेरे पे है ही। दोस्तों अब पारी है खाने की। लास्ट में 11:30 बजे हमारा पूरा खाना बनकर रेडी हुआ है और बिल्कुल नीचे पड़ रखी है अभी ओस, ऊपर से लगने वाली है बारिश और चारों तरफ से बिल्कुल थंडरिंग हो रही है बिल्कुल। ये नमक का डिब्बा दो यार भाई, डालते रहो, एक ही बार मिक्स करूंगा मैं, वरना फिर ग्रेवी बार-बार लेगी। हरी मिर्ची भी तो यहाँ पे खाए हो, एक दो यार, आधी तब भी दो। दे दे यार, साथ में है हरी मिर्ची और थोड़ा मेरे को रोटी दे दे, आधी मेरे में, आधी रोटी तो तेरे ये है। जो रोटी लाया है उसे तो दे नहीं रहो। कितने दिन ले आधी आधी तो नहीं होती रोटी, आधी आधी खा लेते हैं। मिर्ची मजेदार है यार पंकु, ये घर की है ना। बड़े कौन खा लिए ऑयल रिच रहा ना, काटते संगी और डालो, डाल यार आप लड़ जाओ ना, तुम डालते रह जाओगे। हाँ तू डाल दे, हम पेड़ डाल रहे हैं बस। ये पीस ले लेना यार, मेरे से उम्मीद मत करना मैं दूंगा। ओके दोस्तों, तो रात के ऑलमोस्ट 12 बज चुके हैं और यार 12:08 हो चुके हैं और मेरे साथ के जितने भी लड़के अभी आए थे सब लोग जा चुके हैं। तकरीबन 4 लोग आए थे और मैं मिला के 5 लोग थे हम लोग। तो वो लोग अब वापस घर को चले गए हैं और बचा इस जगह पे सिर्फ मैं हूँ। और अब बारी है यार सोने की। रात बहुत हो चुकी है और खाना भी बहुत बढ़िया बनाया था, मस्त एडवेंचर किया हमने इस जगह पे और अब लग रही है नींद। तो अब मैं चला सोने, आपसे मिलता हूँ कल सुबह। बाय दोस्तों, गुड नाइट।